दोस्तों आज का ये वीडियो होने वाला है सॉकर बूस्ट रिप्लेसमेंट के ऊपर। तो सॉकर बूस्ट रिप्लेस करने के लिए सबसे पहले आपको एक पाइप रिमूव करना होगा। तो इसको रिमूव करने के लिए आप सिंपली एक नीडल नोज प्लायर का यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले इस क्लिप को प्रेस करके बाहर की ओर निकाल लेना है और उसके बाद इस पाइप को आपको जो है पुल करना है कुछ प्रकार से। तो ये पाइप बड़े ईजिली बाहर आ जाएगा। दरअसल ये पाइप मॉइस्चर कंटेंट के लिए होता है। आपको पता चल जाता है कि आपके फ़िल्टर में जो है मॉइस्चर कंटेंट है। उसके बाद जो यहाँ पर आपको 12 मिलीमीटर का बोल्ट लगा है, इस बोल्ट को लूज करना होगा। तो इसको लूज करने के लिए हम 12 मिलीमीटर का सॉकेट यूज़ कर सकते हैं या आप 12 मिलीमीटर का स्पैनर भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन यदि आप सॉकेट यूज़ करते हैं तो आपको ज़्यादा ईज हो जाएगी इसको रिमूव करने में। तो इसलिए मैं इसको सॉकेट की मदद से जो है रिमूव कर लूँगा। तो ये थोड़ा सा ज़्यादा टॉर्क पे टाइट रहता है और कई बार ये सीज भी रहता है क्योंकि ये बहुत टाइम बाद खुलता है। तो इसलिए जो है हमको थोड़ा सा ज़्यादा टॉर्क अप्लाई करने की ज़रूरत पड़ेगी। तो कुछ इस प्रकार से जो हमारा बोल्ट है वो खुल जाएगा। तो जल्दी से हम इसे खोल लेते हैं। तो मैं यहाँ पर रैचेट का यूज़ करता हूँ जिससे कि थोड़ा सा आसानी हो जाएगी हमको रिमूव करने में। आपको यदि आपके पास रैचेट नहीं है तो आप स्पैनर का यूज़ भी कर सकते हैं। ये सॉकर बूस्ट रिप्लेस करना काफ़ी ज़्यादा सिंपल है। तो जल्दी से हम इस बोल्ट को रिमूव कर लेते हैं। तो कुछ इस प्रकार से हमारे बोल्ट रिमूव हो जाएगा। कुछ इस प्रकार का ये बोल्ट है, देख सकते हैं आप। इसके बाद यहाँ पर हमें जो है अपने बूस्ट की एक्सेस मिल चुकी है। तो बूस्ट को रिमूव करने से पहले थोड़ा सा इसमें हम पेनिट्रेटिंग स्प्रे डाल लेंगे या WD-40 भी बोलते हैं हम इसको। तो थोड़ा सा इसको स्प्रे कर लेना है ताकि बूस्ट को रिमूव करने में थोड़ा सा आसानी हो हमको और थोड़ा सा लुब्रिकेशन भी मेंटेन रहे जब हम नए बूस्ट को लगाएं इसमें। तो कुछ इस प्रकार से मैंने इसमें WD-40 स्प्रे कर लिया है। ये हमारा जो है नया बूस्ट है, ये होंडा का जेन्युइन बूस्ट है। इसकी प्राइस 30 रुपीज़ है। तो होंडा एक्टिवा और मैस्ट्राइज में सेम बूस्ट लगता है। इस प्रकार का बूस्ट पुलर लेना है आपको, हैमरिंग का यूज़ नहीं करना है बिल्कुल भी। तो इस प्रकार से मैंने इस बूस्ट को इसके अंदर इस नट के अंदर डाल दिया है, थ्रेडेड पार्ट के अंदर डाल दिया है। इसके बाद जो है मैं इसको इस होल जो यहाँ पर हमारा होल रहता है नट के लिए, उसके अंदर इसको कुछ इस प्रकार से डाल लूँगा। इसके बाद जो इसके साथ कप आता है उसको टाइट करना है हमको। तो इस प्रकार से कप लगा लूँगा एक साइड से। इसके बाद जो है अपना वॉशर लगा लूँगा। तो वॉशर को लगा लेना है आपको। इसके बाद जो इसके साथ नट आता है लॉन्ग नट, उसको आपको इस पर टाइट कर लेना है। तो कुछ इस प्रकार से टाइट हो जाएगा। जल्दी से हम इसे टाइट कर लेते हैं। तो इस प्रकार से टाइट हो जाएगा। इसके बाद आपको एक 13 मिलीमीटर का स्पैनर लेना है और इस नट को जो है टाइट करते जाना है। तो जैसे आप इसको नट को टाइट करते जाएंगे वैसे वैसे हमारा जो बूस्ट है वो अंदर आते रहेगा और हमारे जो पुराने बूस्ट है उसको जो है अंदर की ओर प्रेस करते रहेगा और जो नया बूस्ट है वो अंदर आते रहेगा। इसके बाद जो हमको एक ऐसा पॉइंट मिलेगा कि जब हमारा बूस्ट है जो है वो जो नया बूस्ट है वो कम्प्लीटली अंदर आ जाएगा और जो पुराना बूस्ट है वो कप के अंदर आ जाएगा। तो जल्दी से हम इसे कर लेते हैं। ये थोड़ा सा टाइम टेकिंग है और थोड़ा सा फ्रस्ट्रेटिंग प्रोसेस भी है क्योंकि एक स्पैनर का यूज़ करना है, इसलिए आपको बार बार स्पैनर बाहर निकाल के लगाना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पर स्पेस काफ़ी कंजस्टेड रहता है। तो इसलिए थोड़ा सा ये टाइम टेकिंग टास्क है। तो जल्दी से मैं इसे कर लेता हूँ फिर आपको दिखाता हूँ। आफ्टर 10 मिनट्स तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हमारा जो वॉशर है कम्प्लीटली यहाँ पर जो हमारा माउंट है उसके साथ टच करने लग गया है। तो इसका मतलब है कि हमारा जो बूस्ट है वो कम्प्लीटली अंदर जो है प्रेस हो गया है। तो आप हम इसे बाहर निकाल लेते हैं इस थ्रेडेड पार्ट को या बोल्ट को। तो कुछ इस प्रकार से बाहर आ जाएगा और इस कप को भी हम बाहर निकाल लेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं जो हमारा पुराना बूस्ट है इस कप के अंदर आ गया है। इसके बाद जो आपने बोल्ट लूज करा था इसको वापस से टाइट कर लेना है जैसे आपने ओपन किया था। तो इस प्रकार से हमारा जो बूस्ट रिप्लेसमेंट का प्रोसेस है वो कंप्लीट हो गया है। तो अभी इस वीडियो में बस इतना ही। थैंक यू।